Good morning, students. Hope you all are good. Today we are going to read the poem of your English literature book on page number 139. That is I Remember, I Remember. Okay? And who is the poet of this poem? Thomas Hood. Thomas Hood is the poet of this poem, I Remember, I Remember. Now read the first stanza. I remember the house where I was born, the little window where the sun came peeping in at morn. He never came a wink too soon, nor brought too long a day, but now I often wish the night had borne my breath away. Wink means a very small duration of time, and borne means carrying. Okay, now let's start. So it is the first person narration, and in each stanza the poet compares his present adulthood life with his past childhood days. इस poem में क्या करते हैं poet? अपने present adulthood life को, क्योंकि अब वो बड़े हो चुके हैं तो जो उनकी adulthood life है वो किससे compare करते हैं? अपने past childhood days से, जो उनका बीता हुआ जो बचपन है उसके साथ compare करते हैं. हर stanza में वो एक comparison करते हैं. So first stanza, I remember the house where I was born. In this stanza, the poet recalls the memory of his childhood. अपने बचपन की यादों को, अपनी बचपन की मेमोरी को वो रिकॉल करते हैं इस stanza में. और रिकॉल करते हुए वो क्या कहते हैं? मुझे याद है the house where I was born, वो घर जहाँ पर मैं पैदा हुआ था. The little window where the sun came peeping in at morn. Morn means morning, peeping means झांकना. Okay? वो क्या कहते हैं? मुझे याद है वो घर जहाँ पर मैं पैदा हुआ था, और मुझे वो लिटिल विंडो भी याद है जहाँ से सन क्या करता था, मॉर्निंग में झांका करता था, कि जो सनलाइट है वो विंडो से आती थी हमारे रूम के अंदर. ही नेवर केम अ विंक टू सून नॉर ब्रॉड टू लॉन्ग अ डे. अब वो क्या कहते हैं कि जो सन है, ही यहाँ पर यूज हुआ है सन के लिए, तो वो क्या कहते हैं, जो सन है वो हमेशा अपने टाइम पर रहता था. इट्स टाइमिंग वॉज फिक्स्ड, इट वॉज ऑलवेज ऑन टाइम. उसकी जो टाइमिंग थी वो हमेशा फिक्स रहती थी, ऐसा नहीं था कि कभी वो जल्दी आ जाता हो. विंक मीन्स अ वेरी स्मॉल ड्यूरेशन ऑफ टाइम, थोड़ा सा भी टाइम वो लेट नहीं होता था, वो हमेशा अपने टाइम पर आता था. नॉट ब्रॉट टू लॉन्ग अ डे, और ना ही बहुत लंबे लंबे दिन लाता था. लंबे लंबे दिन मतलब कि वो मैं कभी भी बोर नहीं होता था. लंबे दिन हमें कब लगते हैं? मान लीजिए आपका कोई लेक्चर चल रहा है आपको 40 मिनट से, और आप उसमें बोर हो रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे, तो टाइम ही नहीं गुजर रहा है, कब टाइम होगा, कब 40 मिनट्स कंप्लीट होंगे इसके. क्यों? क्योंकि आप जो इन्जॉय नहीं कर रहे हैं उस लेक्चर को, अपने उस क्लास को. तो इसी तरह क्या कहते हैं पॉइंट, कि मैं अपने चाइल्ड जब वो छोटे थे तो बहुत ज़्यादा इन्जॉय करते थे और उनको पता ही नहीं चलता था कि दिन कब गुजर गया है. But now I often wish the night had borne my breath away. And now he is grown up and his mind is also grown up. अब वो क्या कहते हैं कि वो बड़े हो गए हैं, उनका माइंड भी बड़ा हो गया, तो इस तरह से हर चीज़ बदल गई है. Due to which everything is different now. हर चीज़ बदल गई है, जो वो childhood में थी जैसी चीज़ें वो अब नहीं रही हैं. तो इसलिए वो क्या कहते हैं, he does not want to lie. He wants to die. अब वो जीना नहीं चाहते हैं. वो कहते हैं कि had borne my breath away, कि उस रात ऐसा होता कि जो मेरी सांसें हैं वो बस वहीं ख़त्म हो चुकी होती, मैं उठता ही ना, कि मेरा चाइल्डहुड में ही मैं चला जाता यहाँ से, क्योंकि मुझे अब यहाँ पर अच्छा नहीं लगता है. क्लियर फर्स्ट स्टैंजा. नाउ सेकेंड स्टैंजा. आई रिमेंबर द रोज इज रेड एंड वाइट, द वायलेट्स एंड द लिली कप्स. Those flowers are made of light. अब वो क्या कहते हैं, मुझे याद है. In second stanza, the poet says that he also has his garden in his memory. कि उनको अपनी ये उनको अपना garden भी याद है, जो उनके childhood में उनका garden होता था उसकी भी उनको याद है. वो कहते हैं मुझे याद है roses red होते थे, white होते थे, violets होते थे, lily cups होते थे, और जितने भी flowers थे, those flowers were extremely beautiful. Made of light means extremely beautiful. The lilacs where the robin built. Robin means a kind of bird, and lilacs means a bush or small tree with purple or white flowers with a sweet smell. And where my brother sat the laburnum on his birthday, the tree is leaving yet. Laburnum means a small tree with hanging bunch of yellow flowers. अब वो क्या कहते हैं, The lilacs where the robin built. वो लाइलेक्स जहाँ पर रॉबिन अपने नेस्ट बनाती थी. रॉबिन यूज टू बिल्ड इट्स नेस्ट ऑन लाइलेक्स ट्री.
रॉबिन एक बर्ड है तो वो अपना नेस्ट बनाती थी लाइलेक ट्री पर. एंड वेयर माई ब्रदर सेट द लेबर्नम ऑन हिज बर्थडे द ट्री इज लिविंग येट. और मेरे ब्रदर ने अपने बर्थडे पर लेबर्नम ट्री लगाया था जो अभी तक जिंदा है, जो अभी तक अपनी ही जगह पर है. थर्ड स्टैंजा. I remember when where I you was used to swing and though the air must rush as fresh to swallows on the wing. My spirit flew in feathers then that is so heavy now and summer pools could hardly cool the fever on my brow. Swallows means a small bird with long pointed wings and a tail with two points, a kind of bird swallow. Okay, अब वो क्या कहते हैं in the third stanza. I remember where I was used to sing. मुझे याद है जब मैं झूले पर झूला करता था. And thought the air must rush as fresh. अब वो क्या कहते हैं, he could feel the freshness of the air. वो एयर की फ्रेशनेस को फील कर सकते थे. टू swallows ऑन the विंग ही felt टू हैव विंग्स ऑफ swallows while swinging. अब जब वो झूला झूलते थे बैठकर तो उनको कैसा लगता था, वो झूला झूल रहे हैं बैठकर, तो उनको ऐसा लगता था कि उनके पास swallow के विंग्स है. swallow इज़ अ टाइप ऑफ बर्ड, एक तरह की बर्ड होती है. उनको ऐसा लगता था कि उनके पास swallow के जो विंग्स हैं वो उनके पास हैं और उसकी हेल्प से वो उड़ रहे हैं हवाओं में. एंड ही कुड फील द फ्रेशनेस ऑफ द एयर. और हवाओं में जब वो उड़ रहे हैं तो वो हवा की जो फ्रेशनेस है उस चीज़ को फील कर सकते हैं. मीन्स द लाइफ वॉज फुल ऑफ एनर्जी. जो उनकी लाइफ थी वो पूरी तरह से एनर्जी से भरी हुई थी. माई स्पिरिट फ्लू इन फेदर्स देन दैट इज सो हैवी नाउ एंड समर पूल्स कुड हार्डली कूल द फीवर ऑन माई ब्राउ. ब्राउ मीन्स हेयर फोरहेड. अब वो क्या कहते हैं कि जो मेरी स्पिरिट है फ्लू इन फेदर्स देन, उस टाइम पर तो बिल्कुल इतनी हल्की होती थी जैसे फेदर्स होते हैं, उनमें उड़ती थी. लेकिन अब सब कुछ चेंज हो चुका है. दैट इज़ सो हैवी नाउ. अब वो बहुत ज़्यादा हैवी हो चुकी है मेरी स्पिरिट, कि मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं. एंड समर पूल्स कुड हार्डली कूल. और उस टाइम पर समर पूल्स कैसे होते थे, बहुत ही ठंडे होते थे. उनका जो वाटर होता था वो बहुत कूल होता था. द फीवर ऑन माई ब्राउ. और अब तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है. और अगर होता है तो क्या होता है, अगर वो पानी ठंडा है तो अगर मैं उसमें जाता हूँ तो मुझे फीवर हो जाएगा. मुझे अपने फोरहेड पर ऐसा फील होगा कि मुझे फीवर हो रहा है. तो इट मीन्स दैट ही टॉक्स अबाउट हिज फिजिकल डिक्लाइन. इसका मतलब है कि वो अपने फिजिकल डिक्लाइन के बारे में बात कर रहे हैं. इट्स मीन्स कि एज के साथ साथ जैसे जैसे उनकी एज बढ़ रही है, जैसे जैसे वो ग्रोन अप हो रहे हैं, उनकी एज, उनकी जो हेल्थ है वो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन होती जा रही है. लास्ट स्टैंजा. I remember the fir trees dark and high. I used to think their slender tops were close against the sky. It was a childish ignorance, but now this little joy to know I am farther off from heaven than when I was a boy. Slender means thin or narrow. Ignorance means a lack of knowledge. Okay? अब ये क्या कहते हैं, मुझे याद है द फोर ट्रीज़ डार्क एंड हाई. जो फोर ट्रीज़ होते थे वो डार्क होते थे, बहुत ऊंचे होते थे. और मुझे कैसा लगता था, जो उनके स्लेंडर टॉप्स है, स्लेंडर टॉप्स मीन्स फोर ट्रीज़ की ऐसी शेप होती है, इन दिस शेप. तो जो इसकी टॉप है, जो ये थिन है, इसकी जो टॉप है, मुझे कैसा लगता था कि वो किससे मिल रहे हैं, वर क्लोज अगेंस्ट द स्काई. स्काई हेवन से मिल रहे हैं, वो आसमान से मिलते हुए मुझे नज़र आते थे, वो हेवन से मिलते हुए मुझे नज़र आते थे. इट वॉज़ अ चाइल्डिश इग्नोरेंस. लेकिन वो क्या था उस टाइम पर, वो एक चाइल्डिश इग्नोरेंस था. मैं छोटा था, मुझे इतनी नॉलेज नहीं थी, मुझे नहीं पता था कि अगर ट्रीज ज़्यादा बड़े होते हैं तो वो स्काई को टच नहीं कर सकते हैं. बट नाउ दिस लिटिल जॉय टू नो आई एम फार्दर ऑफ फ्रॉम हेवन देन वेन आई वॉज अ बॉय. लेकिन जब मैं छोटा था, मुझे जब ही ये सारी चीज़ें लगती थी, छोटी छोटी चीज़ों में मैं खुशी देखता था. लेकिन जब मैं बड़ा हो गया हूँ, मुझे पता चला है कि हेवन तो बहुत दूर है, ट्रीज़ हेवन को टच नहीं कर सकते हैं. सो दिस इज़ योर पोएम आई रिमेंबर रिटन बाय थॉमस हुड. आई होप यू अंडरस्टूड द पोएम.